السلام علیکم. السلام جی. خیریت ہے مولانا عارف صاحب؟ جی جی جی. آپ سے حضرت ایک مشورہ لینا تھا حضرت. جی جی. ہمارے ہاں جماعت میں دو گروپ ہو گئے. ہمارے ہاں کیا سب جگہ ہوئے ہیں حضرت؟ شورا والے ہیں, مولانا سعد والے ہیں. تو ہم کس کے ساتھ رہ کر کام کرنا چاہیے حضرت؟ کہاں کا مسئلہ ہے یہ؟ ہم یو پی میں ہیں حضرت. ہماری مسجد میں زیادہ تر تعداد جو ہے وہ مولانا سعد والوں کی ہے. کچھ لوگ ہیں جو شورا سے جڑے ہوئے ہیں. تو میں اپنے بارے میں رائے مانگ رہا ہوں کہ ہم کس کے ساتھ جڑ کر کام کریں. اصل میں اس وقت جو ہے ہم کو باضابطہ ایسا کوئی اپنا ایک وہ قائم نہیں کرنا چاہیے کہ ہم شورا کی طرف سے ہے یا ہم امارت والوں کی طرف سے ہے. ہم کو تو ایسے موقع پر سیدھا سیدھا اپنا موقف ظاہر کرنا چاہیے کہ ہم دارالعلوم دیوبند نے جو کہا ہے ہم اسی کے حمایت میں ہیں, کہ جو جتنے غلط کام کر رہا ہے اتنی باتوں میں ہم کسی کے ساتھ نہیں ہے. کام تو سب اللہ کا ہے, اللہ کے لیے ہم سب کام کریں گے. جی جی جی. اصل میں دارالعلوم دیوبند نے ایسا نہیں کہا ہے کہ آپ جو ہے شورا کے ہیں. جی جی. عمارت کی وہ انکار کر دیں. جی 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 جی. بلکہ دارالعلوم نے کہا جو جو غلط کر رہا ہے ہم غلط کی نشاندہی کر رہے ہیں. اور اہل علم کو اسی بات پر رہنا چاہیے کہ جو جتنی باتیں غلط کریں گا ہمارا ان باتوں سے اتنی چیز میں اتفاق نہیں رہے گا. جی جی جی. باقی رہا ہمارا کام کا تو کوئی بھی آئے ہم کام کریں گے. حضرت اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ جو بڑے اکابر یعنی مرکز چھوڑ کر گئے ہیں اس کی وجہ تو انہوں نے یہی بتائی کہ اگر ہم یہاں رہیں گے تو ان کی تائید ہوگی, تو اگر ہم ان کے ساتھ جڑیں گے یا گشت وغیرہ کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ جس کے ساتھ جڑیں گے تو اس کی تو تائید ہونی ہے. نہیں نہیں, ہم جڑے نہ جڑے یہ ایک الگ ہے. کام کرتے وقت ہم یہ نیت کے بعد میں نیت کرتا ہوں ان کے ساتھ جڑنے کی. جی ایسا جی. تو کرنا نہیں ہے. کام کر رہے ہیں کام کرتے رہے بس پتہ ہے نظر اس سے. ہاں جو اتنی غلط بات کر رہا ہے یا ایسی کوئی بات آ گئی تو ہمارا ان باتوں سے اتفاق نہیں ہے. ہمارے اس سلسلے میں وہی موقع پر جو دارالعلوم دیوبند. جی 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 جی. میں نے مولانا ایک بار ان سے مشورہ لیا تھا. مولانا انور ہے بمبئی والے. جی. آپ شاید جانتے ہوں گے, بھارت نگر کے ہیں. جی. تو انہوں نے تو یہ کہا تھا کیونکہ میں نے اپنے بھائی کے بارے میں رائے لی تھی. انہوں نے مکان ایسی جگہ لیا ہے جو مسجد کے اطراف میں سب مولانا ساتھ سے جڑے ہوئے. تو ان سے رائے مانگی میں نے. انہوں نے یہی کہا مولانا نا کہ بھائی دیکھو اگر یہی بات ہے تو ہمارے اکابر مرکز چھوڑ کر نہ جاتے. وہ تو گئے اس لیے کہ اگر ہم یہاں رہیں گے تو غلط کی تائید ہوگی, لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ بھی ان کے نظریات سے ان کی باتوں سے متفق ہیں. اور یہ مولانا بات سمجھ میں بھی آ رہی ہے کہ بھئی اگر ہم سیدھی سی بات ہے بھئی آج تو عوام کو سب کو پتا ہے کہ بھئی دو طرف سے کام ہو رہا ہے, ایک شورا والوں کا ایک مولانا سعد والوں کا, اور سب جانتے بھی ہیں مولانا سعد والے ہیں یہ شورا والے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے اگر ہم ان کے ساتھ جڑیں گے مولانا سعد والوں کے تو ہمیں سب یہی کہیں گے کہ بھئی یہ صحیح سمجھ کر ہی تو جڑ رہے ہیں. تو بات حضرت یہ ہے کہ آپ جو ہے باضابطہ ہم کو تو مطلب آپ جہاں بھی رہیں ظاہر آپ کیا سبھی جلو جو جہاں ہے وہاں تو کام تو ہوتا ہے. نہیں حضرت تائید تو بھئی اگر کام شورا والوں کے ساتھ کریں گے تو تائید شورا والوں کی ہو رہی ہے, کام اگر ان کے ساتھ کریں گے تو ان کی تائید ہو رہی ہے. سیدھی سی بات ہے اگر کام ان کی تائید ہو رہی ہے تو پھر دارالعلوم دیوبند نے جو فتویٰ دیا ہے اس کا مطلب کیا ہوا کہ بھئی ہم ان سے الگ نہیں ہوئے, انہی کے مشورے سے کام کر رہے ہیں؟ نہیں, دارالعلوم دیوبند نے ایسا کہیں نہیں کہا ہے. دارالعلوم دیوبند نے یہی کہا ہے کہ جو جتنی غلطیاں کر رہا ہے جی ہمارا باتوں سے بالکل اتفاق نہیں ہے. جی. اور ہم ان باتوں کی نشاندہی کرا کر ان باتوں پر روک لگا دیتے ہیں. جی جی. اور الحمدللہ ہم بھی انہی باتوں پر بالکل مضبوطی کے ساتھ قائم ہیں کہ جو جتنی غلطیاں کر رہے ہیں ہمارا اس سے قطعی طور پر اتفاق نہیں ہے, اور ہم ان چیزوں میں قطعی طور پر ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. رہا مسئلہ فی نفسی ہی کام کا, تو ہم اب ظاہر ہے کہ مسجد ہے تو مسجد میں ہر طرح کی جماعت آئے گی. جی جی. جماعت یہ نیت لے کر نہ جماعت آتی ہے نہ ہم یہ نیت کر کے ساتھ دیتے ہیں کہ یہ ہے گشت. کام تو سب وہی کرتے ہیں. جی. اتنے معمولات ہیں, بس ہم اپنے طور پر اپنے معمولات پورے کریں. جو آئے ہم سب کے ساتھ ہیں. جی جی. حضرت ہاں کوئی اگر یہ تذکرے چھیڑے
कि भाई अब आप बताओ कि आपका क्या मौकिफ है। हमारा मौकिफ दारुल उलूम देवबंद का है। जी जी जी। तो यानी हमें, यानी जो दारुल उलूम देवबंद ने ये कहा कि भी मौलाना साहब गुमराही के रास्ते पर हैं, अपना मौकिफ हमें यही रखना चाहिए हजरत? नहीं, दारुल उलूम देवबंद ने जिन बातों पर निशानदेही की है उन्होंने, इन सारी चीजों की। नहीं तो ये सारी बातों पर मौलाना निशानदेही करने के बाद ये भी तो लिखा है कि भाई ये अहले सुन्नत वल जमात के रास्ते से हटते जा रहे हैं, जो बिला शुबा गुमराही का रास्ता है। तो हमारा मौकफ यही रहना चाहिए कि वो गुमराही के रास्ते पर हैं, जो दारुल उलूम देवबंद ने अपने फतवे में कहा है। पूरी बात तो दारुल उलूम देवबंद की यह है ना कि जब उनकी बातें सुनी, निशानदेही की, निशानदेही करने के बाद जब सारी बातें हो गई, उसके बाद यही कहा है फतवे में कि बिला शुबा ये गुमराही का रास्ता है। तो हमें भी अपना मौकफ यही रखना चाहिए कि भाई गुमराही के रास्ते पर हैं, क्योंकि जैसे वो उन्होंने जैसे लिखा हुआ जहाँ है ना दारुल उलूम में, जी उसमें वो बातों को लिखा है, ये बातें गुमराही का रास्ता, ये बातें। जी जी। तो हजरत ये इस तरीके की बातें तो बातें जी, जो बातें ऐसी है काबिल गिर्फ्त, वो बातें गुमराही का रास्ता है। हम बिल्कुल उसी पर कायम है कि ये बातें गुमराही का रास्ता है। नहीं हजरत, वो तो मतलब अभी तक उनकी वो बातें चल रही हैं, बंद नहीं हुई ना, तो वो नहीं अब भी चल रही, तो बिल्कुल हम वो जितनी बातें होती रहेंगी, हाँ हाँ, वो सब बातों की हम तर्दीद करते रहेंगे। तो ऐसे भी एक जगह इस बातों को नकल किया। जी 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 जी। तो हजरत मतलब इस तरीके से साथ दे सकते हैं कि भाई आदमी कुछ बातें गुमराही की करे और सारी बातें सही करे, तो इस तरीके से साथ दे सकते हैं किसी का इस तरीके से? तो मैं बताना चाह रहा हूँ जी, आप बात समझिए जी। मसलन अब मसला ये तो ऊंचे लेवल का मसला है। अब मन जहाँ आप के राय इस तरह की लेना चाहते हैं जी, मसलन मस्जिद के आप भी इमाम होंगे कहीं? जी जी। नहीं, मैं तो नमाजी हूँ हजरत। तो ठीक है, आप आम साथी भी अगर हैं जी, जी आप जब काम कर रहे हैं तो हमको तो पहले से काम करते आए हुए हैं जी, तो हमको बस काम करना है जी। इसमें हमको ये नियत करनी नहीं है कि हम मौलाना साहब का साथ दे रहे हैं या शूरा का साथ दे रहे हैं। हम सिर्फ हक बातों का साथ देंगे। अगर यही गलती शूरा वाले करें तो हम शूरा का भी उस मामले में साथ नहीं देंगे। बिल्कुल सही बात है। अगर इमारत वाले कर रहे हैं तो इमारत वालों की इन सारी बातों की हमारी तर्दीद है, और हम उन बातों में दारुल उलूम देवबंद के उसी फतवे के साथ है जो दारुल उलूम देवबंद ने कहा कि ये बातें गुमराही का रास्ता है, दूसरी बातें बिल्कुल गुमराही का रास्ता रहेगी हमारे पास। जी जी। काम करते वक्त हमको ये नहीं देखना है कि हम किसका काम कर रहे हैं। हम नहीं, हजरत, काम कर रहे हैं अल्लाह के हजरत, अल्लाह के लिए जितना काम करते आए हैं जी, जी करेंगे, कर रहे हैं, करते रहेंगे। नहीं मौलाना, बात यह है कि देखिए हम और आपसे तो ज्यादा जानने वाले ये जो निजामुद्दीन में अकाबिर रहे हैं, हम आपसे ज्यादा काम शायद ये जानते होंगे, लेकिन ये छोड़कर आए हैं और उन्होंने छोड़ने की वजह बताई, और वजह यही बताई है कि अगर हम यहाँ रहेंगे तो लोग ये समझेंगे ये मौलाना साहब की बातों की ताईद कर रहे हैं, तो वो हटे इसलिए कि बड़े उसमें मसला क्या था ये, चूंकि हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवलवी दामद बरकातुहुम जी, हजरत मौलाना अहमद लाद साहब दामद बरकातुहुम और दीगर तमाम अकाबिरीन ये बहुत बड़े लोग थे जी, जिनका रहना न रहना दलील जाना जाता था जी, जी। आप और मैं जाहिर है कि हम जो है अपने लेवल पर जब काम करते हैं जी, तो हमारा ये अमल किसी के लिए दलील बने ये जरूरी नहीं है, क्योंकि हम नीचे लेवल के लोग हैं हजरत। आप बड़े भी, लेवल के लोग आप भी उनका मामला हजरत, आप भी माशाल्लाह बड़े उसके लोग हैं, क्योंकि आपको लोग यानी बड़ा समझते हैं अपने इलाके में। माशाल्लाह आपके बारे में हमने सुना है कि भाई काफी आपका माशाल्लाह मकाम है अपने इलाकों में, तो आपको तो लोग दलील समझते हैं हजरत। जहाँ आप जाएंगे वहाँ लोग समझेंगे कि भाई ये सही रास्ता है। यहाँ हमको हमारे मौकफ के साथ माशाल्लाह यहाँ तकरीबन सब जानते हैं कि हम किस तरह से जी, जो मैंने बातें आपको बताया ना जी जी, हम कोई हमारे पास आए बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह डंगे की चोट हम इसी तरीके से बात करके उनको बता देते हैं साफ तौर पर। अब ये है कि जाहिर है हम भी तो मदरसे के लाइन के लोग हैं जी जी जी, हम अमलन तो वैसे भी बहुत कम है जी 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 जी, इस वजह से हम अपना मौकफ जाहिर कर देते हैं बस पता नजर इससे कि कौन कैसे काम कर रहा है जी जी जी। हमारी एक बार जमात गई थी मौलाना, मैं आपको जरा से कारगुजारी सुना दूं, तो मौलाना आरिफ ही नाम था उनका भी, माशाल्लाह आपका भी आरिफ ही है, मौलाना आरिफ नाम था, किला एक जगह है वहाँ जमात गई थी। तो हम हजरत के पास दुआ के लिए गए, पहली जमात वो गई थी शूरा वालों की तरफ से गए थे हम,
तो पहली जमात गई थी हजरत से दुआ के लिए, कहा तो कहा कि भाई पहली जमात है जो शूरा वालों की आई है, और ये जितने सादियानी हैं मेरे पास आते हैं, बात करते हैं, दुआ के लिए कहते हैं, और कहते हैं कि हजरत आप कभी कभार तशरीफ जोड़ में ले आया करें। तो मौलाना आरिफ ने यही कहा था कि अगर हम इनके जोड़ों में शरीक होंगे या इनकी बातों में शरीक होंगे तो जाहिर सी बात है ताईद होगी मौलाना साद की, क्योंकि ये सब मौलाना साद के पीछे चल रहे हैं, और मौलाना साद के बारे में दारुल देवबंद ने मौकफ जाहिर कर चुका है कि भाई वो गुमराही के रास्ते पर हैं, और अभी तक उसी रास्ते पर बाकी हैं वो, क्योंकि अभी मलेशिया में इज्तम हो वहां भी इस तरीके की बातें हुई हैं। तो मौलाना यानी कुछ बातें तो यानी बरेलवी भी सही करते हैं, लेकिन अब उनके साथ जुड़ना ये क्या दीन के अंदर वो नहीं होगी मौलाना? भाई सारी बात तो बरेलवी भी गलत नहीं कहते, सारी बात शिया भी गलत नहीं कहते, कुछ बातें वो भी गलत कहते हैं, कुछ बातें वो भी गलत कहते हैं। तो इस तरीके से इनके साथ भी बरेलवियों के साथ जुड़ना या शियाओं के साथ जुड़ना मुनासिब रहेगा, कैसे रहेगा मौलाना? नहीं, अब जहाँ तक ये बात का खुलासा ये है कि जहाँ जुड़ना नहीं जुड़ना, ऐसा दारुलूम ने ऐसा अगर कहा है कि नहीं जुड़ना जी, दारुलूम ने कहा है ऐसा, जुड़ो कहा है या नहीं जुड़ो कहा जी? नहीं, दारुलूम ने कहा है ऐसा? नहीं, दारुलूम ने तो ये कहा है जी, दारुलूम ने कहा है, दारुलूम ने जो जो बातें कही है जी बस उस पर अमल किया जाए जी। जी दारुलूम ने तो मौलाना, असल में दारुलूम ने मौलाना साद के बारे में बातें की हैं, और जितने भी निजामुद्दीन से जुड़े हुए हैं सब मौलाना साद के पीछे हैं जी। जी जी, तो अब जाहिर सी बात यह है कि जब मौलाना साद की वो इताअत कर रहे हैं, उनको अपना अमीर समझ रहे हैं, उनके साथ जुड़ना ये किसकी यानी ताईद होगी हजरत? हाँ, जो जो उनको अब मसला यहाँ पर आया ना, वो इमारत पर अभी जो बात आप फरमा रहे हैं एक मुस्तकिल तफसील तलब मौजू है कि अब इमारत को किन्होंने किन्होंने तस्लीम किया, किन्होंने तस्लीम नहीं किया। मैंने खुलासे कलाम आपको सिर्फ ये बात बता दिया कि हम तो बस दारुल उलूम देवबंद की बातों के कायल हैं जी। जी, अब जुड़ रहे नहीं जुड़ रहे ये हर एक का अपना जाती फैल है। जुड़ते वक्त हमें न ये नीयत करनी है, न ये देखना है कि हम किसके साथ है, नहीं हम तो देखना है काम, हम काम देख रहे हैं। जिन लोगों ने जो गड़बड़ करे हमारा उससे पता ही इत्तेफाक नहीं है जी। नहीं मौलाना, हम काम अल्लाह के लिए भी कर रहे हैं, और ये नियत भी नहीं है कि मौलाना साहब, अपन काम करते वक्त ये नियत नहीं करेंगे कि ये मैं मौलाना साहब के ग्रुप में जुड़ कर काम कर रहा हूँ। नहीं, हमारी नियत तो नहीं है, लेकिन आवाम जो देखेगी हमें, जैसे आप है माशाल्लाह, आप एक नमूना है सब इलाकों वालों के लिए, यानी आपको लोग दलील समझते हैं, लेकिन आप हजरात अगर यानी किसी की ताईद करेंगे या जुड़ेंगे तो लोग तो यही समझेंगे कि भाई मौलाना हक पर होंगे। जब मौलाना जुड़ रहे हैं, इतने बड़े आलिम है जुड़ रहे हैं, तो जाहिर सी बात है हक हक पर होंगे, सीधी सी बात है। आपको देखकर तो भाई हमारी हमारी तो कोई हैसियत नहीं है, अमलन मैदान में हो जी। जी जी, यहाँ तो हमारा अमली मैदान मदरसे है जी। जी जी जी, माशाल्लाह बहुत बड़े, आप तो बड़ा काम कर रहे हैं। खैर माशाल्लाह, ये तो सब छोटा काम है, आप बड़ा मैदान खुद मुस्तकिल एक अपना मदरसे हैं जी। जी, ये तो बात वहाँ पर पेश आएंगी जो मुस्तकिल तौर पर बाबता इस तरह से लाइन में जुड़े हुए जुटे हुए और फिर उस लाइन की बातें हो रही है जी। जी जी, तो वो जवाब दे। असल में हजरत मैंने हमारा तो जैसे दारुल उलूम देवबंद का मामला है कि मदरसों से जी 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 मदरसों से मुतालिक वो तालीम, असल में मौलाना इसी लाइन जी जी, आपसे बातें करने की दो वजह थी। एक तो यही अपना मशवरा लेना था, दूसरी बात यह है कि लोग आपके इलाके में ये समझ रहे हैं, इसलिए मैंने आपको फोन किया है कि भाई वो समझ रहे हैं, उनको गुमान ये हो रहा है कि भाई मौलाना दोनों तरफ की ताईद करते हैं तो ये पता नहीं मुनासिब है या नहीं है। तो मैंने कहा भाई मौलाना से हम गुफ्तगू कर लेंगे जरा, हजरत का मौका जाहिर है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह दोनों तरह के जो भी लोग आए जी जी बराबर हमारा, हम कतई नजर जितनी गलत बातें हैं गलत बातों की तरदीद है जी। दारुल उलूम देवबंद के मौकिफ के साथ हैं जी जी जी, और दारुल उलूम देवबंद ने जो फतवा दिया है उसी के मुताबिक हमारा तर्ज अमल है जी। जी जी, ये है कि भाई काम करने के हद तक जहाँ तक मामला है, हम सही तौर पर इसकी नीयत ही नहीं करते हैं कि कौन किस लाइन से जुड़ के काम कर रहा, हम सिर्फ या वो भी जब मौके अगर कहीं मिल जाते हैं कर लेते हैं तो ऐसी सूरत में जी जी, वरना आमतौर पर तो मशगला तो तालीम तालुम है, कभी कभार ऐसी शक्ल बन जाती है जी। तो जी, हम काम को काम के नौयत पर जी, बराबर जी, काम अगर होता है जैसे मस्जिद में जमाते आए इस तरह की जमात तो जमात है जी, ये नीयत लेकर नहीं आती है कि मुझे अब इसमें किसका वो करना है। अब ये ऊपर लेवल पर लोग काम कर रहे हैं इस तरह से कि ये फलां का ग्रुप है, ये फलां का ग्रुप है,
हमको ये ग्रुप से कतई नजर इस तरह का मामला करने से, ये बड़ों की बहस रहे कि वो वहाँ पर करते रहेंगे। जहाँ तक कोई मसला पूछे, कोई हमारे सामने आए, हम साफ साफ अपना ये मौके इस तरह जाहिर करेंगे उसके साथ। जी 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 जी। और बात ये है कि हमको इस तरह से मामला करके, जैसे मतलब ये है कि शूरा वाले अगर बोले, अगर शूरा वाले भी कोई गड़बड़ करें तो हम शूरा के बारे में भी यही कहेंगे। मौलाना साहब साहब अभी भी अगर कोई आज कोई बात कर रहे, आज भी हमारी उनकी ऐसी बातों में मुखालफत है। ऐसा नहीं है कि हम उनके मौलाना साहब साहब के साथ है या फिर शूरा के साथ है। हम तो बस ये है कि काम हो रहा है, कोई भी काम हो, काम कर रहे हैं, आपकी तायीद करना ये हमारे हिस्से में दाखिल है। अल्हम्दुलिल्लाह हम यही बात पहले से चलाते आए और इसी पर अमल पैरा है। दारुल उलूम देवबंद हमारा मौकिफ है। जजाकल्लाह सर। मौलाना, अच्छा आपके इजाजत हो तो जिन साथी को यानी बदगुमानियां हैं ये आपको यानी उनके पास भेज दी जाए आपकी बात, ताकि उनकी बदगुमानियां खत्म हो जाए। नहीं, बात ये है कि आप उनसे फोन पे बात कर लीजिए। हजरत मैं तो बताऊंगा, पता नहीं पूरी बात बता पाऊंगा या नहीं बता पाऊंगा, ये उनको भेज दूंगा और सुन लेंगे, हो सकता है बदगुमानियां खत्म हो जाए। ये तो उनसे खुद वो डायरेक्ट रास्ता कायम करो उनसे। अच्छा अच्छा, चलिए फिर भी आप इजाजत दे दीजिए, अगर वो जरूरत समझेंगे तो कर लेंगे, वरना कोई ऐसी वो नहीं है। जरूर जरूर जरूर। जी जी ठीक है, जजाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।